ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਇਸ ਬੁਲੇਟਿਨ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਮੈਂ ਹਾਂ ਰਚਨਾ ਸੇਵਕ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਟੀਵੀ ਪੰਜਾਬ ਨਜ਼ਰ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਤੇ ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਦੇ ਰਾਜਦੂਤ ਤਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਸੰਧੂ 35 ਸਾਲ ਦੀ ਸੇਵਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਸ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਅੰਤ ਵਿੱਚ ਵਿਦੇਸ਼ ਸੇਵਾ ਤੋਂ ਸੇਵਾ ਮੁਕਤ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਉੱਗੇ ਭਾਰਤੀ ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੇ ਤਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਸੰਧੂ ਲਈ ਵਿਦਾਇਗੀ ਸਮਾਰੋਹ ਦਾ ਆਯੋਜਨ ਕੀਤਾ ਇਸ ਸਮਾਰੋਹ ਵਿੱਚ ਉੱਗੇ ਭਾਰਤੀ ਡਾਕਟਰ ਇੱਕ ਜ਼ੂਮ ਵੀਡੀਓ ਰਾਹੀਂ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਏ ਇਹ ਵਿਦਾਇਗੀ ਸਮਾਰੋਹ ਦਾ ਆਯੋਜਨ ਡਾਕਟਰ ਸੁਧੀਰ ਸੇਖ ਸਰੀਆ ਡਾਕਟਰ ਰਾਜ ਭਿਆਨੀ ਡਾਕਟਰ ਮਨਵੀਰ ਤੱਖਰ ਡਾਕਟਰ ਹੇਮੰਤ ਢੀਂਗਰਾ ਡਾਕਟਰ ਨਰਿੰਦਰ ਕੁਮਾਰ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਜ਼ੂਮ ਮੀਟਿੰਗ ਵਿੱਚ ਅਮਰੀਕਾ ਤੋਂ 30 ਦੇ ਕਰੀਬ ਡਾਕਟਰ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਏ ਇਸ ਮੀਟਿੰਗ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਡਾਕਟਰ ਸੁਧੀਰ ਸੇਖ ਸਰੀਆ ਨੇ ਸਾਰੇ ਭਾਗੀਦਾਰਾਂ ਦਾ ਨਿੱਘਾ ਸਵਾਗਤ ਅਤੇ ਜਾਣ ਪਛਾਣ ਅਤੇ ਮਾਣਯੋਗ ਰਾਜਦੂਤ ਨੂੰ ਸ਼ੁਭਕਾਮਨਾਵਾਂ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਡਾਕਟਰ ਰਾਜ ਭਿਆਨੀ ਡਾਕਟਰ ਨਰਿੰਦਰ ਕੁਮਾਰ ਡਾਕਟਰ ਹੇਮੰਤ ਢੀਂਗਰਾ ਡਾਕਟਰ ਮਨਵੀਰ ਠੱਕਰ ਸਣੇ ਹੋਰ ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੇ ਭਾਰਤ ਅਮਰੀਕਾ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਨੂੰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਸੰਧੂ ਦੀ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਅਗਵਾਈ ਲਈ ਰਾਜਦੂਤ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਮੋਦੀ ਦੀ ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਦੀ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਫੇਰੀ ਨੂੰ ਸਫਲ ਬਣਾਉਣ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਭੂਮਿਕਾ ਦੀ ਸ਼ਲਾਘਾ ਕੀਤੀ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤੀ ਭਾਈਚਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸਾਰੇ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਧੜਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕਜੁੱਟ ਕਰਨ ਵਿੱਚ ਰਾਜਦੂਤ ਦੀ ਭੂਮਿਕਾ ਬਾਰੇ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਡਾਕਟਰ ਮਨਵੀਰ ਠੱਕਰ ਨੇ ਵਿਸਤਾਰ ਨਾਲ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਾਸ਼ਿੰਗਟਨ ਡੀਸੀ ਦੇ ਇੰਡੀਆ ਹਾਊਸ ਵਿਖੇ ਭਾਰਤੀ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦਾ ਨਿੱਘਾ ਸਵਾਗਤ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਪਿਛਲੇ 4 ਸਾਲਾਂ ਦੌਰਾਨ ਇੰਡੀਆ ਹਾਊਸ ਅਤੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਵਿਚਕਾਰ ਸੰਬੰਧ ਸਭ ਤੋਂ ਮਜ਼ਬੂਤ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਤਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਸੰਧੂ ਸੰਯੁਕਤ ਰਾਜ ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਦੇ ਰਾਜਦੂਤ ਵਜੋਂ ਆਪਣੀ ਮੌਜੂਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਮੈਂ ਇਸ ਮੌਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਿਦਾਇਗੀ ਅਤੇ ਭਵਿੱਖ ਵਿੱਚ ਕੀਤੇ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਯਤਨ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੁਭਕਾਮਨਾਵਾਂ ਦਿੰਦਾ ਉਹ 4 ਵਾਰ ਸੰਯੁਕਤ ਰਾਜ ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਤੈਨਾਤ ਰਹੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚੋਂ 3 ਵਾਰ ਵਾਸ਼ਿੰਗਟਨ ਡੀਸੀ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤੀ ਦੂਤਘਰ ਵਿੱਚ ਤੈਨਾਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਵਾਸ਼ਿੰਗਟਨ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਕਾਰਜਕਾਲ ਦੌਰਾਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾ ਸਿਰਫ ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤੀ ਪ੍ਰਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਲਿਆਉਣ ਵਿੱਚ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਭੂਮਿਕਾ ਨਿਭਾਈ ਸਗੋਂ 2 ਮਹਾਨ ਲੋਕਤੰਤਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਕੱਠੇ ਕਰਨ ਵਿੱਚ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਭੂਮਿਕਾ ਨਿਭਾਈ ਵਰਤਮਾਨ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਅਮਰੀਕਾ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਚੰਗੇ ਸਬੰਧਾਂ ਦਾ ਆਨੰਦ ਮਾਣ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉੱਥੇ ਹੀ ਸਮਾਪਤੀ ਭਾਸ਼ਣ ਵਿੱਚ ਰਾਜਦੂਤ ਨੇ ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤੀ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਭਾਰਤੀ ਪ੍ਰਵਾਸੀਆਂ ਦੀ ਤਾਕਤ ਦੀ ਸ਼ਲਾਘਾ ਕਰਦਿਆਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਭਾਰਤੀ ਡਾਇਸਪੋਰਾ ਦਾ ਬੰਧਨ ਹੈ ਜੋ ਭਾਰਤ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਸਬੰਧਾਂ ਨੂੰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਬਣਾਉਣ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸ਼ਕਤੀਸ਼ਾਲੀ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਵਿਡ ਦੌਰਾਨ ਮਨੁੱਖਤਾ ਦੀ ਸੇਵਾ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤੀ ਡਾਕਟਰਾਂ ਦੀ ਭੂਮਿਕਾ ਅਤੇ ਕੁਰਬਾਨੀ ਨੂੰ ਉਜਾਗਰ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤੀ ਡਾਕਟਰ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੀ ਤਾਕਤ 'ਤੇ ਜ਼ੋਰ ਦਿੱਤਾ ਜਿਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭਾਰਤ ਅਤੇ ਅਮਰੀਕਾ ਦਰਮਿਆਨ ਨਜ਼ਦੀਕੀ ਸੰਬੰਧ ਬਣਾਉਣ ਵਿੱਚ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਹੈ ਡਾਕਟਰ ਸੁਧੀਰ ਸੇਖ ਸਰੀਆ ਨੇ ਰਾਜਦੂਤ ਦੇ ਵਿਦਾਇਗੀ ਸਮਾਰੋਹ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਣ ਲਈ ਰਾਜਦੂਤ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਉੱਘੇ ਡਾਕਟਰਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕੀਤਾ ਮਾਸਕੋ ਦੀ ਇੱਕ ਅਦਾਲਤ ਨੇ ਜਾਸੂਸੀ ਦੇ ਦੋਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤੇ ਗਏ ਵਾਲ ਸਟਰੀਟ ਜਰਨਲ ਦੇ ਰਿਪੋਰਟਰ ਇਵਾਨ ਗੈਰਸ਼ਕੋਵਿਚ ਦੀ ਸੁਣਵਾਈ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀ ਹਿਰਾਸਤ ਮਾਰਚ ਤੱਕ ਵਧਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਰੂਸੀ ਨਿਊਜ਼ ਏਜੰਸੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਕਮਰਾ ਸੁਣਵਾਈ ਹੋਈ ਕਿਉਂਕਿ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਮੁਤਾਬਕ ਅਮਰੀਕੀ ਪੱਤਰਕਾਰ ਖਿਲਾਫ ਅਪਰਾਧਿਕ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵੇਰਵੇ ਗੁਪਤ ਨੇ ਸੁਣਵਾਈ ਵਿੱਚ ਅਮਰੀਕੀ ਕੌਂਸਲ ਜਨਰਲ ਸਟੂਅਰਟ ਵਿਲਸਨ ਹਾਜ਼ਰ ਸਨ ਸਟੇਟ ਨਿਊਜ਼ ਏਜੰਸੀ RIA ਨੋਵੋਸਤੀ ਨੇ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਸਾਂਝਾ ਕੀਤੀ ਜਿਸ 'ਚ ਗੈਰਸ਼ਕੋਵਿਚ ਨੂੰ ਅਦਾਲਤ ਦੇ ਕਟਹਿਰੇ ਵਿੱਚ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋਏ ਫੈਸਲਾ ਸੁਣਦੇ ਹੋਏ ਵੇਖਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਫਿਰ ਉਸਨੂੰ ਅਦਾਲਤ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਜਾਂਦੇ ਹੋਏ ਅਤੇ ਜੇਲ੍ਹ ਦੀ ਗੱਡੀ ਵੱਲ ਲਿਜਾਂਦੇ ਹੋਏ ਵੇਖਿਆ ਗਿਆ ਗੈਰਸ਼ਕੋਵਿਚ 32 ਸਾਲਾਂ ਨੂੰ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਮਾਰਚ ਵਿੱਚ ਰਿਪੋਰਟਿੰਗ ਲਈ ਮਾਸਕੋ ਤੋਂ ਲਗਭਗ 2000 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਪੂਰਬ ਵਿੱਚ ਰੂਸੀ ਸ਼ਹਿਰ ਯੇਕਾਟੇਰਿਨਬਰਗ ਜਾਂਦੇ ਸਮੇਂ ਹਿਰਾਸਤ ਵਿੱਚ ਲਿਆ ਗਿਆ ਸੀ ਰੂਸ ਦੀ ਸੰਘੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਸੇਵਾ ਨੇ ਦੋਸ਼ ਲਾਇਆ ਕਿ ਪੱਤਰਕਾਰ ਨੇ ਅਮਰੀਕੀ ਪੱਖ ਤੋਂ ਨਿਰਦੇਸ਼ਾਂ 'ਤੇ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਜਾਣਕਾਰੀ ਇਕੱਠੀ ਕੀਤੀ ਸੀ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਰੂਸ ਦੇ ਫੌਜੀ ਉਦਯੋਗਿਕ ਕੰਪਲੈਕਸ ਦੇ ਇੱਕ ਉੱਦਮ ਦੀਆਂ ਗਤੀਵਿਧੀਆਂ ਬਾਰੇ ਗੁਪਤ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸ਼ਾਮਲ ਸੀ ਗਵਾਟੇਮਾਲਾ ਸਿਟੀ ਲਈ ਐਰੋ ਮੈਕਸੀਕੋ ਦੀ ਉਡਾਨ ਵਿੱਚ ਸਵਾਰ ਇੱਕ ਯਾਤਰੀ ਨੇ ਜਹਾਜ਼ ਦਾ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਗੇਟ ਖੋਲ੍ਹਿਆ ਅਤੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਸਮੇਂ ਲਈ ਜਹਾਜ਼ ਦੇ ਵਿੰਗ 'ਤੇ ਚੜ੍ਹ ਗਿਆ ਮੈਕਸੀਕੋ ਸਿਟੀ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਏਅਰਪੋਰਟ 'ਤੇ ਵਾਪਰੀ ਇਸ ਘਟਨਾ ਨੇ ਯਾਤਰੀਆਂ ਦੀ ਸੁਰੱਖਿਆ 'ਤੇ ਸਵਾਲ ਖੜ੍ਹੇ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਹਵਾਈ ਅੱਡੇ ਨੇ ਇੱਕ ਬਿਆਨ ਵਿੱਚ ਪੁਸ਼ਟੀ ਕੀਤੀ ਕਿ ਘਟਨਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਪੁਲਿਸ ਹਵਾਲੇ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹਾਲਾਂਕਿ ਹੋਰ ਯਾਤਰੀਆਂ ਨੇ ਆਦਮੀ ਦੇ ਵਿਵਹਾਰ ਲਈ ਆਪਣਾ ਸਮਰਥਨ ਜ਼ਾਹਿਰ ਕੀਤਾ ਹੈ ਦਰਜਨਾਂ ਸਾਥੀ ਯਾਤਰੀਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਬਿਆਨ ਦੀ ਲਿਖਤੀ ਕਾਪੀ ਦੇ ਦਸਤਖਤ ਕੀਤੇ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਡਾਨ ਵਿੱਚ ਦੇਰੀ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਤਾਂ ਏਅਰਲਾਈਨ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਵਾਦਾਰੀ ਜਾਂ ਪਾਣੀ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ 4 ਘੰਟੇ ਉਡੀਕ ਕਰਵਾਈ ਹੈ ਵਿਅਕਤੀ ਨੇ ਹਰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਸਮਰਥਨ 'ਚ ਅਜਿਹਾ ਕਾਰਾ ਕੀਤਾ ਏਅਰਪੋਰਟ ਨੇ ਇੱਕ ਬਿਆਨ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਕੱਲ੍ਹ ਗਵਾਟੇਮਾਲਾ ਦੀ ਇੱਕ ਫਲਾਈਟ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਯਾਤਰੀ ਨੇ ਜਹਾਜ਼ ਦਾ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲ੍ਹਿਆ ਅਤੇ ਜਹਾਜ਼ ਦੇ ਵਿੰਗ 'ਤੇ ਚੜ੍ਹ ਗਿਆ
फिर वह व्यक्ति बिना किसी को प्रभावित किए जहाज़ से वापस आ गया। दस दईए कि जहाज़ उस थां ते खड़ा सी। अंतरराष्ट्रीय सुरक्षा नियमों अनुसार आदमी ने अपने आप को अधिकारियों के हवाले कर दिता है। गुआटेमाला लई एरो मैक्सीको की उड़ान से सवार घट्टो घट 77 यात्रियों ने नोटबुक पेपर से हथ लिखित बयान से दस्तखत किए जो आदमी दीयां कार्रवाइयां का समर्थन करते हैं, जिस दीयां फोटोआं सोशल मीडिया से पोस्ट कीतियां गईयां ने। बयान विच लिखा गया है कि देरी अते हवा की कमी ने अजिहे हालात पैदा किए जो यात्रियों की सेहत को खतरे में पाते हैं। उस बंदे ने साडी जान बचाई है। हवाई अड्डे के अधिकारियों ने इस बारे टिप्पणी करन तो इनकार कर दिता कि वह हिरासत में रहेगा जो दोषों का सामना करेगा। फ्लाइट ट्रैकिंग साइटा ने पुष्टि की है कि ग्वाटेमाला सिटी लई फ्लाइट AM-672 4 घंटे 56 मिनट की देरी नाल चल रही थी। वायरल हो रही वीडियो में यात्री अपने आप को पखा झलते हुए और फ्लाइट अटेंडेंट तो पानी मंगते नज़र आ रहे हैं। मध्य अमरीका के ग्वाटेमाला में भूचाल के जबरदस्त झटके महसूस किए गए हैं। ग्वाटेमाला की भूचाल विज्ञान एजेंसी ने दसिया कि शुक्रवार देर रात ग्वाटेमाला के दक्षणी प्रशांत तट से 6.0 तीव्रता का भूचाल आया। भूचाल विज्ञान एजेंसी के हवाले नाल कहा गया कि एस्कुएंटला खेत्र में 6.0 तीव्रता का भूचाल आया। गुआंढी देश अल सलवाडोर विच भी भूचाल के झटके महसूस किए गए हैं। हालांकि भूचाल कारण किसी कोई जानी नुकसान नहीं होया है। अमरीकी भू विज्ञान सर्वेखन अनुसार शुक्रवार देर रात ग्वाटेमाला के दक्षणी प्रशांत तट से 6.0 तीव्रता का भूचाल आया। भूचाल की तीव्रता वधन कारण लोग घरों तो बाहर आ गए। इस ही इमारतों नुकसान होने दी शुरुआती रिपोर्टा सामने आई ने। ग्वाटेमाला की एमरजेंसी सेवावान एजेंसी कॉनराड ने कहा कि भूचाल के केंद्र के उत्तर पछम सैन पाबलो शहर में एक चर्च का अगला हिस्सा ढह गया। अल सलवाडोर के अधिकारियों ने दसिया कि भूचाल जबरदस्त सी। अद्धी रात को आए भूचाल कारण किसी के भी जख्मी होने की तुरंत कोई रिपोर्ट नहीं है। अधिकारी ने कहा कि उस स्थिति पर नज़र रख रहे हैं। भूचाल का केंद्र 119 किलोमीटर की डूंगाई पर सी। जर्मन रिसर्च सेंटर फॉर जियो साइंस ने भूचाल की तीव्रता 6.1 मापी है। उन्होंने कहा कि भूचाल का केंद्र 119 किलोमीटर दूर यानी 73.9 मील की डूंगाई पर सी। वाशिंगटन के एक व्यक्ति को 4 अपराधों लिए दोषी ठहराया गया। तुहानू दस दईए कि इस व्यक्ति ने पूरे देश अते कैनेडा विच 20 तो वध स्वैटिंग कॉलां कीतियां, जिस कारण उस दे जाली बमबारी गोलीबारी अते होर धमकी भरियां रिपोर्टां दा एमरजेंसी जवाब दिता गया सी। गार्सिया ने 2022 अते 2023 विच कॉलां दौरान अपनी पछाण छुपाउण लई वॉइस ओवर इंटरनेट टैक्नोलॉजी की वरतों की। एश्टन गार्सिया 21 साल ने टैकोमा विच अमरीकी जिला अदालत विच 2 बार फिरौती दे 2 मामलों अते विस्फोटकां दे संबंध विच धमकियां अते धोखाधड़ी दे 2 मामलों विच दोषी मन्निया। यूएस अटॉर्नी टैसा एम गॉरमैन ने एक न्यूज़ रिलीज़ विच कहा उस ते शुरू विच 10 अपराधों का दोष लगाया गया सी। संघी वकीलों का कहना है कि गार्सिया ने 2022 अते 2023 विच कॉलों दौरान अपनी पछाण छुपाउण लई वॉइस ओवर इंटरनेट टैक्नोलॉजी की वरतों की सी। उसने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म डिस्कार्ड ते प्रसारण दौरान दूजियां नूं भी सुनने की अपील की। बहुत सारे मामलों में गार्सिया ने अपने पीड़ितों बारे निजी जानकारी इकट्ठी की अते एमरजेंसी जवाब देने वालों नूं उन्हां दे घरां विच भेजन की धमकी दी। जदों तक वो पैसे क्रैडिट कार्ड की जानकारी जां जिनसी तौर पर स्पष्ट तस्वीरां नहीं दिंदे सन। वकीलों ने कहा कि कानून लागू करने वालों ने जवाब दिता अते बंदूकों नाल कुछ घरां विच दाखल होए अते लोगों नूं हिरासत विच लै लिया। उसने क्लीवलैंड ओहियो विच एक फोर्स न्यूज़ स्टेशन अते होनोलुलू तो लॉस एंजलस दी एक फ्लाइट विच भी बंब दे धोखे फैलाए। एक होर उदाहरण विच उसने लॉस एंजलस विच एक हवाई अड्डे नूं बंब नाल उड़ाउण दी धमकी दित्ती जेकर उसनूं बिटकॉइन विच $2 लाख प्राप्त ना होए तां। अजिही धोखाधड़ी घातक सिद्ध हो सकती है। 2017 विच विचिटा कंसास विच एक पुलिस अधिकारी ने एक फर्जी एमरजेंसी कॉल का जवाब देंदे हुए एक व्यक्ति नूं गोली मार के मार दिता। दोष यह नहीं दर्शाता है कि जांचकर्तावान ने गार्सिया नूं शक्की वजों किवें पछाणिया। प्रोसीक्यूटर सुझाव दे रहे हैं कि ब्रैमरटन दे गार्सिया अपनी पटीशन समझौते दे हिस्से वजो 4 साल की जेल की सज़ा कट्टन। उसकी सज़ा अप्रैल में तय की गई है। वकीलों ने कहा कि गार्सिया ने एडमिंटन तो वाशिंगटन कैलीफोर्निया जॉर्जिया इलीनॉइस कैंटकी मिशिगन मिनीसोटा न्यू जर्सी ओहियो पेंसिलवेनिया कोलोराडो अते अल्बर्टा कैनेडा दी एजेंसियां नूं कॉलां कीतियां। गार्सिया नूं सीटेक वाशिंगटन विच फैडरल नज़रबंदी केंद्र विच रख्या गया है। अमरीका तो दुख भरी खबर सामने आई है। मुकेरियां दे अधीन पैंदे पिंड नवा पंगाला दे नौजवान दी अमरीका विखे
ट्रक हादसे विच मौत हो गई। जानकारी अनुसार सिमरनपाल सिंह साधु 28 साला पुत्र अवतार सिंह वासी नवा पंगाला रोजी रोटी कमाने लई 2018 विच अमरीका गया सी। बीते दिनों अमरीका के शहर फ्रिजनो तो अपना ट्रक लोड करके एरीजोना शहर वालों जा रहा सी। बर्फ ज़्यादा होने कारण उसका ट्रक स्लिप हो गया, जिस कारण ट्रक हादसे विच उसकी मौत हो गई। मौत की खबर सुनते सार पिंड विच सोग की लहर पाई गई है। मृतक के परिवार ने पंजाब अते केंद्र सरकार तो मांग की है कि उन्होंने पुत्र की मृतक दे पंजाब पहुंचाई जाए। लुधियाना के नेड़े पिंड भामा कलां के वासी नौजवान जसदीप सिंह उर्फ जस्सू 22 साल की अमरीका च गोली लगन नाल मौत हो गई है। अज उसका पिंड के शमशान घाट विखे अंतिम संस्कार किया गया। मिली जानकारी अनुसार पिंड भामा कलां के किसान दलजीत सिंह मांगड़ का इकलौता पुत्र जसदीप सिंह 10वीं की सिक्ख्या प्राप्त करने तो बाद 5 साल पहला चंगे भविख लिए अमरीका विखे रेंदे अपने मामे को चला गया सी। जसदीप अमरीका च कैलीफोर्निया के फ्रिजनल शहर च रहा सी, जिथे कि वह ट्राला चलाउण दा काम करदा सी। परिवारक मैंबर ने दसिया कि लंघी 3 जनवरी जसदीप सिंह अमरीका विखे अपने घर तो कार से सवार होकर निकलिया और रस्ते च अपने माता पिता ते दादी नाल वीडियो कॉलिंग राही गल भी करता रहा, पर अचानक फोन बंद हो गया तो परिवारक मैंबरों नूं इसकी चिंता होने लग पई। इस ते उन्हें अमरीका विखे रहिंदे मामे नूं सूचित किया। मामे ने मौके पर जाके देखा तो जसदीप सिंह कार च मृतक पिया सी, जिसके सिर च गोली वजी हुई सी। 24 दिनों बाद नौजवान जसदीप सिंह की लाश लैके उसका मामा पिंड भामा कलां पहुंचया तो उत्थे माहौल बड़ा गमगीन हो गया और सारे पिंड च सोग की लहर छाई हुई सी। मापिया ने अपने इकलौते पुत्र नूं अज सिर ते सहरा सजा के अंतिम विदायगी दिती और पिंड के शमशान घाट च जसदीप सिंह का बड़े सोगमई माहौल च अंतिम संस्कार किया गया। परिवार नाल दुख का प्रगटावा करन लई हलका सानेवाल के विधायक हरदीप सिंह मुंडिया परमदीप सिंह गुरम पुजे। उन्होंने कहा कि इकलौते पुत्र की मौत कारण जिथे मापिया ते दुखों का पहाड़ टुटिया है, उत्थे विदेशां च हो रहे हादसे चिंता का विषय ने। नौजवान जसदीप सिंह की गोली लगन कारण हुई मौत तो बाद अमरीका पुलिस इस मामले की जांच कर रही है कि यह घटना किवें वापरी। परिवारक मैंबरों वालों इस संबंधी कुछ भी नहीं दसिया गया, क्योंकि वह बड़े गमगीन ने, क्योंकि जसदीप सिंह उन्होंने इकलौता पुत्र से, उसका कोई भी भैन भरा नहीं सी। मापियां अपने नौजवान पुत्र तो बहुत आसा सी, पर अचनचेत वापरी अणहोनी ने उन्होंने सारे सुफने चकनाचूर कर दिते। जसदीप सिंह अमरीका विखे ग्रीन कार्ड होल्डर से, जिसने मार्च में करीब 5.5 साल बाद अपने पिंड भामा कलां विखे परतना सी। जसदीप सिंह ने भारत आने की पूरी तैयारी की सी, जिसलिए उसने अपने मापियां ते होर परिवारक मैंबरां लई समान भी खरीदया होया सी, पर अजिही होनी वापरी कि अमरीका तो खुशी च लियाउण वाले गिफ्टां की बजाय उसकी लाश तबूत च बंद होकर पिंड पुजी। इजराइल हमास जंग 3.5 महीने बाद भी जारी है। इस दौरान एक फलस्तीनी नौजवान मलबे विचों जिंदा बाहर कढ़िया गया। वह 8 दिन मलबे हेठ दबिया रहा। अल जजीरा मुताबक खान यूनिस का रहने वाला यह नौजवान 19 जनवरी इजराइली बमबारी का शिकार हो गया सी। जदों हमला होया तो अपने घर ही सी। हमले में उसका घर तबाह हो गया और वह मलबे हेठा दब गया। बचाव मुहिम दौरान 26 जनवरी उसनू जिंदा बाहर काढ़ लिया गया सी। इस तो बाद उसनू तुरंत हस्पताल ले जाया गया। हेयर मिडल ईस्ट मॉनिटर ने वीडियो सांझा किया है। इस इजरायली फौज इस्लामिक यूनिवर्सिटी च नचदे अते जशन मनाते नज़र आए। ये यूनिवर्सिटी हुण तबाह हो चुकी है। रिपोर्ट मुताबक यूनिवर्सिटी नू तबाह करन तो पहला सैनिकां ने इत्थे जशन मनाया सी। इस नाल ही दक्षणी गाजा दे खान यूनिस विच इजरायली सैनिकां ने 2 बच्चियां नू गोली मार दिती। अल जजीरा मुबाशिर दी रिपोर्ट मुताबक इजरायली फौजियां ने खान यूनिस च तस्वीर च दिखाई दे रहे बच्चियां नू गोली मार दिती। बच्चियां दी पछाण 13 साल नाहीद अते 20 साल रमीज वजों हुई है। रिपोर्ट मुताबक सैनिकां ने पहला एक बच्चे नू गोली मार दिती, जदों एक होर बच्चा मदद लई आया तो उसनू भी गोली मार दिती गई। मारे गए बच्चों के रिश्तेदारों का कहना है कि बच्चों ने चिट्टे कपड़े पहने हुए सी, इसके बावजूद उन्होंने गोली चलाई गई। दरअसल इजरायली आर्मी के नियमों के अनुसार सैनिक चिट्टे रंग के कपड़े दिखाने वालों पर गोली नहीं चला सकते। जेकर सिपाही अजिहा करते हैं तो यह नियमों के खिलाफ है। परिवारक मैंबरों ने कहा बच्चों के हाथों में चिट्टा कपड़ा उन्होंने बचपन उन्होंने रक्षा नहीं कर सकिया। कौमांतरी अदालत के फैसले तो कुछ देर बाद ही हमास ने 3 इजरायली औरतों का वीडियो जारी किया है। 5 मिनट के वीडियो में दिखाई देने वाली 3 औरतों में 2 इजरायली सैनिक ने, जदों कि 1 औरत इजरायली नागरिक है। ये वही औरतों ने जिन्हों हमास ने बंदी बना लिया है। वीडियो च औरतों ने दसिया कि उन्होंने 107 दिनों तक बंधक बना के रखा गया सी। दस दईए कि दक्षणी अफ्रीका ने अंतरराष्ट्रीय अदालत नूं इजराइल द्वारा गाजा विच चल रही नसलकुशी नूं रोकण लई बेनती कीती है। दक्षणी अफ्रीका ने मनुखी संकट दा हवाला दिता सी। मीडिया रिपोर्टां मुताबक शुक्रवार नूं हेग स्थित इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने कहा कि इजराइल नूं फलस्तीनी खेतर च मौतां अते नुकसान नूं घट करन दी हर संभव कोशिश करनी चाहीदी है। पटीशन च दक्षणी अफ्रीका ने कहा सी कि 1948 च नसलकुशी ते रोक लगाउण लई संयुक्त राष्ट्र नसलकुशी कन्वेंशन नूं मंजूरी दित्ती गई सी। इजराइल ने
ने इस दी उलंघना की है। इजराइल सरकार मुताबक 7 अक्टूबर तो लैके हुण तक हमास दे हमलियां च 1140 लोगों की मौत हो चुकी है। मरण वालियां विच ज़्यादातर आम नागरिक ने। इस दे नाल ही इजराइल मुताबक अतवादियों ने करीब 250 इजराइली लोगों को बंधक बना लिया है, जिन्हों चो 28 बंधकों की मौत हो गई है। हुण 132 नागरिक हमास के कंट्रोल हेठ रह गए हैं। इस दे नाल ही हमास के मुताबक इजराइली हमलों 26,000 तो ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। मरण वालों में 70% औरतें, छोटे बच्चे और किशोर ने। अदालत के हुक्मों तो पहला सुनवाई दौरान अंतरराष्ट्रीय अदालत में दक्षिणी अफ्रीका की वकील है एडेला हासिम ने कहा कि पिछले 13 हफ्तों तो सबूत अदालत में पेश किए गए हैं। हासिम ने कहा कि गाजा के लोग दुखी ने, सिर्फ अदालती हुक्म ही गाजा के लोगों के दुख को रोक सकते हैं। सुनवाई दौरान इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने वीडियो राही अपना पक्ष पेश किया। उसने कहा कि यह एक उल्टा संसार है। इजराइल से नसलकुशी का दोष लगाया गया, असल में इजराइल तो नसलकुशी नाल लड़ रहा है। दक्षिणी अफ्रीका का पखंड आसमाना नू चीकदा है। इजराइल के विदेश मंत्रालय के बुलारे लियोर हयात ने ट्वीट किया कि दक्षिणी अफ्रीका वालों अदालत में पेश किया गया मामला सब तो वड्डा पखंड है। उसकी कानूनी टीम अदालत में हमास के प्रतिनिधि वजों काम कर रही है। दक्षिणी अफ्रीका के दावे बेबुनियाद और झूठे ने। तो यह सन हूँ तक दी खबर। मैं रचना सेवक को दे दो इजाजत। तुम देखते रहो TV पंजाब।